नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा यदि आपके घर के अंदर जो इन्वर्टर लगा हुआ है और दोस्तों उस पर जो कनेक्शन किया हुआ है, यानी कि सीलिंग फैन हो गया, मोटर हो गया, बल्ब हो गया, ट्यूबलाइट हो गया, कोई भी, तो दोस्तों उसमें जो पंखा है वो दोस्तों लाइट जाने के बाद जो गवर्नमेंट की जो लाइट आती है वो लाइट जाने के बाद दोस्तों जो हार्मिंग साउंड करता है, यानी कि इसके अंदर से जो अलग तरह की आवाज आती है और उसकी स्पीड है वो भी कम हो जाती है। तो दोस्तों ऐसा क्यों होता है, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट पूरा देखिए और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों आपको पहले बता दूं कि जो हमारे इन्वर्टर लगा हुआ है और दोस्तों जो सप्लाई आती है, दोस्तों क्या होता है कि हमारे जो इन्वर्टर होता है, जो बैटरी लगी होती है वो दोस्तों होती है डीसी करंट। जो हमारे घर के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी आती है वो होती है एसी सप्लाई, और जो बैटरी लगी होती है वो डीसी सप्लाई। अब दोस्तों यहाँ पर एसी करंट और डीसी करंट क्या होता है उसके बारे में आपको पहले बता देता हूँ। अब दोस्तों जो एसी करंट होता है उसका जो फुल फॉर्म होता है अल्टरनेटिव करंट, यानी कि प्रत्यावर्ती धारा। अब दोस्तों इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो दोस्तों हमारे इंडिया के अंदर है 50 हर्ट्ज, यानी कि एक सेकंड के अंदर जो 50 इसका हर्ट्ज होता है। देखिए जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी इस तरह से दोस्तों रन करती है, इस तरह से इसकी साइकिल घूमती है। इस तरह से दोस्तों एक सेकंड के अंदर 50 बार ये होता है। ये 2 बार हो गया, फिर यहाँ से ये 3 बार हो गया। इस तरह से दोस्तों एक सेकंड के अंदर 50 बार होता है। अब दोस्तों डीसी करंट होता है वो दोस्तों इसकी फ्रीक्वेंसी होती है 0 हर्ट्ज, यानी कि इसकी फ्रीक्वेंसी नहीं होती है और दोस्तों ये इस तरह से चलती है। तो और ये डीसी करंट है वो दोस्तों इसकी सीधी धारा होती है, तो डायरेक्ट करंट इसको बोलते हैं, यानी कि सीधी धारा। अब दोस्तों जो एसी करंट है तो उसके हाथ लगाएंगे तो हमको करंट लगेगा। हमारे घर के अंदर जो सप्लाई आती है उसके हम हाथ लगाएंगे तो हमको करंट लगेगा। लेकिन जो डीसी करंट होता है उसके दोस्तों आपके इन्वर्टर की जो बैटरी होती है वो 12 वोल्ट की बैटरी होती है। उसके जो 2 टर्मिनल होते हैं प्लस और माइनस, तो वहां पर हाथ लगाएंगे तो हमको करंट नहीं लगेगा, क्योंकि डीसी करंट के अंदर हमको करंट नहीं लगता है। और डीसी करंट दोस्तों जो बैटरी के सेल आते हैं, बच्चों के खेलने के लिए भी छोटे छोटे जो सेल वगैरह आते हैं वो सब डीसी करंट के अंदर ही होते हैं। अब दोस्तों क्या होता है कि हमारे जो पोल लगा हुआ है वहां से दोस्तों जो सप्लाई है वो हमारे इन्वर्टर के अंदर आती है। देखिए मैं आपको समझाने के लिए ऐसे ही बता रहा हूँ। ये हमारा इन्वर्टर हो गया, तो इसके साथ ही एक बैटरी भी कनेक्ट हुई होती है। अब यहाँ पर जो पोल से जो इन्वर्टर के अंदर सप्लाई आएगी एसी करंट, और जो इन्वर्टर होता है वो दोस्तों एसी से डीसी में कन्वर्ट करके इसको बैटरी के अंदर स्टोर करके रखेगा। और जब दोस्तों लाइट कट जाएगी, गवर्नमेंट की लाइट कट जाएगी, तो दोस्तों यही इन्वर्टर जो डीसी करंट है उसको दोस्तों एसी में कन्वर्ट करके हमको जो लोड है वो चलाने के लिए हमको दे देता है। तो दोस्तों इस तरह से इन्वर्टर वर्क करता है। अब दोस्तों यहाँ पर एसी करंट और डीसी करंट के बारे में तो आपको मालूम पड़ गया है, लेकिन दोस्तों जो हार्मिंग साउंड आती है, जो सीलिंग फैन वगैरह हो गए, तो वो क्यों आती है? तो दोस्तों अब क्या है कि इन्वर्टर होते हैं वो भी कई प्रकार के होते हैं, एक प्रकार के नहीं होते। हम क्या मार्केट में लेने जाते हैं तो दोस्तों कोई भी हमको दे देता है तो वो इन्वर्टर है, लेकिन दोस्तों इन्वर्टर भी कई प्रकार के होते हैं। अब पहला जो इन्वर्टर होता है वो होता है दोस्तों स्क्वायर वेव इन्वर्टर। स्क्वायर वेव इन्वर्टर। और दोस्तों जो दूसरा इन्वर्टर होता है वो होता है मॉडिफाइड इन्वर्टर। मॉडिफाइड इन्वर्टर। और दोस्तों तीसरा जो इन्वर्टर होता है वो होता है साइन वेव इन्वर्टर। दोस्तों स्पेलिंग के अंदर गड़बड़ हो तो माफ करना। अब दोस्तों यहाँ पर ये स्क्वायर वेव इन्वर्टर है। दोस्तों ये पुरानी टेक्नोलॉजी है। जो पहले पहले दोस्तों जो इन्वर्टर आए थे वो दोस्तों स्क्वायर वेव इन्वर्टर आए थे। तो दोस्तों उसके अंदर क्या होता है कि जो फ्रीक्वेंसी होती है वो दोस्तों कुछ इस तरह से चलती है। हम यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी आती है दोस्तों वो इस तरह से फ्रीक्वेंसी चलती है, यानी कि इस तरह से चल के सीधे इस तरह से आएगी। अब दोस्तों जो पहले इन्वर्टर आते थे वो दोस्तों स्क्वायर वेव इन्वर्टर, तो दोस्तों उसकी फ्रीक्वेंसी होती थी ना वो कुछ इस तरह से होती थी। अब दोस्तों यहाँ पर ये इस तरह से फ्रीक्वेंसी होती थी, स्क्वायर शेप होता था। देखिए यहाँ से स्क्वायर में इस तरह से होता था। तो दोस्तों इसमें जो पावर चलता है ना वो दोस्तों इस तरह से चलता है। दोस्तों इसमें आवाज आने लगती थी। उसके बाद जो टेक्नोलॉजी आई ना वो आई मॉडिफाइड इन्वर्टर। तो उसके अंदर जो फ्रीक्वेंसी है वो कुछ इस तरह से थी। देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसी है। दोस्तों यहाँ पर ये जो मॉडिफाइड इन्वर्टर आए ना तो दोस्तों इसके अंदर इस तरह से फ्रीक्वेंसी थी। तो दोस्तों इससे मुकाबले ये थोड़ा सा कम आवाज करता था, और दोस्तों इसके मुकाबले ये जो इन्वर्टर था ना वो सस्ता था, और यहाँ पर ये थोड़ा सा महंगा था। इसके अंदर भी आवाज आने लगती थी, यानी कि थोड़ी आवाज आती थी। तो फिर क्या किया, जो मॉडिफाइड इन्वर्टर था फिर इसकी जगह दोस्तों लेके आए साइन वेव टेक्नोलॉजी। जैसे जैसे दोस्तों टेक्नोलॉजी बढ़ती है ऐसे ऐसे दोस्तों नए नए आविष्कार होते रहते हैं। दोस्तों किसी भी फील्ड के अंदर जो टेक्नोलॉजी है वो दोस्तों डेवलप होती रहती है। अब दोस्तों यहाँ पर फिर ये साइन वेव इन्वर्टर, उसके अंदर दोस्तों जो फ्रीक्वेंसी है वो दोस्तों यहाँ पर हमारी इलेक्ट्रिसिटी आती है इसके जैसी फ्रीक्वेंसी होती है इस तरह से दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से ये फ्रीक्वेंसी होने के कारण जो आवाज है वो बिल्कुल भी आने नहीं लगती है। अब एक और बात बता दूं कि हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी आती है वहां पर दोस्तों आता है 220 वोल्ट या फिर आता है 240 वोल्ट, 230 वोल्ट।
तो हमारे घर के अंदर जो इलेक्ट्रिक उपकरण होता है, चाहे वो गीजर, पंखा, एसी, कूलर कुछ भी हो सकता है, तो दोस्तों वो 220, 240, 230 इसके हिसाब से ही बनाया जाता है। और जब हमारी लाइट कट जाती है तो दोस्तों जो इन्वर्टर है वो दोस्तों उसका जो वोल्टेज निकालना चाहिए, जो इलेक्ट्रिसिटी जो गवर्नमेंट से आती है उसके हिसाब से जो वोल्टेज निकालना चाहिए वो वोल्टेज नहीं निकाल पाता है। तो दोस्तों वो प्रॉपर जो 200 ही वोल्टेज निकाल रहा है, तो जो पंखा वगैरह है उसकी स्पीड कम हो जाएगी और वो आवाज़ थोड़ी थोड़ी करने लगेगा। दोस्तों जो साइन वेव इन्वर्टर है उसके अंदर जो आवाज़ है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन जो स्पीड है वो जरूर कम हो जाएगी, क्योंकि जो वोल्टेज आते हैं ना वो थोड़े से कम पड़ जाते हैं। और एक बात आपको बता दूं कि जो इन्वर्टर लगाया हुआ है और जब लाइट आती है तो दोस्तों जो पंखे हैं वो धीरे धीरे घूमने लगते हैं, यानी कि स्पीड कम हो जाती है। लेकिन जैसे ही लाइट चली गई और इन्वर्टर पे चल रहे हैं तो उसकी स्पीड है वो स्पीड फुल स्पीड में घूमने लगता है। तो उसमें क्या होता है कि जो वोल्टेज आ रहे हैं, यानी कि पोल है, पोल से वोल्टेज आ रहे हैं 200 वाट, 200 वोल्ट आ रहे हैं, तो वहां पर तो इन्वर्टर है वो वहां पर 220 या फिर इससे जो जितने वोल्टेज जो इलेक्ट्रिसिटी पोल से आ रही है उससे ज़्यादा वोल्टेज निकाल रहा है इन्वर्टर, तो वहां पर ये जो पंखे है वो जल्दी ज़्यादा घूमने लगेंगे और लाइट आने के बाद कम हो जाएंगे। दोस्तों ऐसे में आपको जो मल्टीमीटर आता है उससे चेक करना है कि वोल्टेज कितने आ रहे हैं और इन्वर्टर है वो कितने वोल्टेज निकाल रहा है, तो ऐसे में आपको मालूम पड़ जाएगा। ये जो साइन वेव है इसको प्योर साइन वेव भी बोला जाता है। और एक बात दोस्तों आपको बता दूं कि जो सीलिंग फैन है वो इन्वर्टर पे चल रहा था और वो जल गया, अचानक से ऐसे हार्मिंग साउंड करते करते जल गया, तो जहाँ से लाए थे, यानी कि उसकी गारंटी वारंटी कुछ भी है, तो वहाँ पर आप दुकानदार के पास ले जाते हो तो उसको ऐसे नहीं बोलना कि इन्वर्टर पे चल रहा था और जल गया, तो वो आपको कोई जो गारंटी वारंटी होगा वो कबूल भी नहीं करेगा और उसका जो रिप्लेस भी नहीं करेगा, उसको सही करके भी नहीं देगा। आपको उसे ऐसे ही बोलना कि चलते चलते लाइट पे चल रहा था और अचानक से जल गया। उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।